बुझी हुई समा को जलाने आ गए, रोए थे हम बहुत सबके अत्याचारों से, वो हमें न्याय दिलाने आ गए। जहां दम तोड़ देती थी सबकी आशाएं, जहां दम तोड़ देती थी सबकी आशाएं, उसी आशाओं को जगाने बाबू सिंह कुशवाहा आ गए। मैं हूं बाबू सिंह कुशवाहा, आप हैं बाबू सिंह कुशवाहा। हर किसान, हर बेरोजगार, हर दबा कुचला, हर दलित, हर पिछड़ा, सब हैं बाबू सिंह कुशवाहा। जितने भी मजबूर लोगों को सरकार के अत्याचारों से दबाया, डराया व सताया जा रहा है, सबकी आवाज है बाबू सिंह कुशवाहा। हमने उनके दिल की गहराइयों में देखा है, वो न मोदी है, न योगी है और न ही अमित शाह हैं, जो अपने जनता को खुश करने के लिए कुछ भी बोल दें और करते कुछ भी नहीं। हमने उनके मन के हलचल को समझा है। जब कोई सरकार रोजगार के नाम पर, शिक्षा के नाम पर, बहन बेटियों की सुरक्षा के नाम पर लेती है, मगर जब वो जीत के सत्ता में जाती है तो सारे वादों को भूलकर धर्म, जाति, अंधविश्वास को बढ़ावा देने लगती है और जातिगत विकास में लग जाती है। तब कलेजा फटता है। जब गरीब, पिछड़े, दलित, अकलियत का कोई नहीं सुनता, तब वहाँ बाबू सिंह कुशवाहा सबको साथ लेके बड़े बड़ों से भिड़ जाते हैं। हक, हिस्सा व हिस्सेदारी दिलाने के लिए तो हमारा और आपका भी दायित्व बनता है कि क्यों न हम कदम से कदम मिलाकर हम सब बाबू सिंह कुशवाहा जी का आवाज बने, उन्हें और भी मजबूत करें और अपने ऊपर हो रहे अत्याचारों को रोकें। यह तभी संभव होगा जब आप और हम आपस में मिलेंगे और अपना वोट बाबू सिंह कुशवाहा जी को दिलवाएंगे। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.